welcome back to the channel and another hour and fresh video of traveling engineer. Last video आपने देखी थी जो लॉकडाउन मेंटेनेंस की थी घर पे, तो I did what best उस टाइम पॉसिबल था घर पे. थोड़ी सी like शॉप ओपन हुई है, तो I thought to get my vehicle serviced and कुछ defects थे इसमें, like chain set issue था, braking issue था. So now I am at a store, एक बहुत अच्छा मैकेनिक है नून इन द्वारका. तो आया हूँ मैं यहाँ पे, देखते हैं इसमें क्या क्या व्हाट ऑल थिंग्स ही सजेस्ट एंड ऑल क्या क्या. सो ये स्टोरी आप देख सकते हैं पीछे यहाँ पे है. एंड सो लेट्स गो. एंड कुछ एक फ्रेंड्स भी आने वाले हैं यहाँ पे मिलने के लिए, तो लेट्स सी व्हाट बेस्ट कैन बी डन इनटू दिस. टिल देन चलते हैं अंदर आगे. लेट्स गो. तो गाइस ये ना इंजन का व्हीकल का ये ना एक मेन बॉडी पार्ट है, तो इसमें कुछ बुश लगता है कि ये वाले होल के अंदर, तो वो भी ख़राब हो गया था थोड़ा, तो वो भी अभी रिप्लेस कर रहे हैं. एंड तो वही भैया चीज़ बताता हूँ. हमारी बाइक में इशू क्या था, हमारी बाइक में एक तो सर्विस करानी थी एंड पीछे का जो चेन सेट होता पूरा वो ख़राब था, जिसमें पूरा पीछे का चेन जिसके ऊपर चेन घूमती है वो, एंड पूरी चेन सेट रिप्लेस हो गया. एंड ब्रेक शू का इशू था, ब्रेक शू ख़राब हो गए थे पिछले टायर के भी, तो वो पूरा इन होल चेंज हो रहा है. आपको जैसे मैंने क्लिपिंग दिखाई अभी फर्स्ट, तो व्हाट दे डिड इज दे चेंज द चेन सेट, रेयर चेन सेट पूरा. नाउ सर्विस इज़ गोइंग ऑन फर्दर एंड लेट्स सी उसके बाद देखते हैं और व्हाट ही सजेस्ट कि और क्या चेंज कराना चाहिए, क्योंकि अब तो लॉकडाउन ओपन होगा तो उसके बाद देयर विल बी अ रेगुलर यूज़ ऑफ एनफील्ड. तो लेट्स गो. 12 seconds later. तो गाइस यू कैन सी इसमें इशू क्या था चेन सेट में, कि ये पूरा इसके टीथ ख़राब हो गए थे, जिसके ऊपर ये चेन रोल्ड अप होती है, जिसके कारण इसमें इंजन का पावर बिल्कुल भी कैरी फॉरवर्ड नहीं हो रहा था. एंड ये फर्दर अभी हुआ है चेंज. आई विल शो द सेम थिंग टू यू. अब इसका देखो आप, ये हो गया चेंज, इसके टीथ देखो एंड वाले के टीथ देखना, ये होता है एक्चुअली चेंज. तो ऐसा है कुछ, ये तो हो गया अभी भैया चेंज कर रहे हैं. रेस्ट सर्विस इज गोइंग ऑन. ये है वो ब्रेक शू जो आगे वाले डिस्क में लगे थे. अब देख सकते हो कितना ज़्यादा ख़राब हो गया, बिल्कुल भी एकदम. ये तो पूरा ख़राब, इसमें हल्का फुल्का बचा हुआ है, जिसके कारण ब्रेकिंग में इशू आ रहा था. तो व्हाट वी डिड इज वी लाइक आस्क्ड हिम टू चेंज द सेम एंड ही इज़ डूइंग राइट. तो इसके बाद ब्रेकिंग थोड़ा और ईजी हो जाएगा एंड अच्छा. तो एंड ये रेफर्ड होता है कि हमेशा यू नीड टू गेट इट चेंज ऑन अ रेगुलर पीरियड ऑफ टाइम, या फिर जब भी डिमांडेड हो. ये हो गया आजकल का सबसे बड़ा धर्म का काम. तो गाइस बाइक अपनी सर्विस हो चुकी है एंड अभी गए टेस्ट राइड के लिए भैया एक बार. इन बिटवीन जो काम है वो मैं एक बार रिकलेक्ट कर देता हूँ, लाइक एक तो बाइक सर्विस थी एंड इसके पीछे एक और एक पूरा चेंज था एंड ब्रेक शूज़ एंड ऑल. इन बिटवीन मैं आपको दो लोगों से मिलवाता हूँ जो मेरे बहुत क्लोज फ्रेंड है. एक तो ऋषभ, जिसको आप हमेशा जानते हो, इसके साथ एक और है बंदा, उसका यूट्यूब चैनल आपने देखा हो जिसका नाम है राइडर शो. तो एक बार ऋषभ, ये है ऋषभ एंड ये है राइडर शो चैनल. आपने देखा होगा बहुत, इसके एक ओला रोड रेज वाली वीडियो ज़रूर देखी होगी एंड वो बहुत अराउंड 9.5 लाख व्यूज़ है ना. 9.5 लाख व्यूज़ और अप्रोक्स आई थिंक 8 करोड़ के आसपास उसकी रीच. 8 करोड़ के आसपास रीच एंड 9.5 लाख व्यूज़ एंड बहुत जल्दी 1 मिलियन होने वाला है.
उस वीडियो के 1 मिलियन होंगे ना, उस दिन पार्टी करेंगे, मस्त था। उस दिन पार्टी करेंगे। एंड एक बहुत जल्दी एक हम जाने वाले राइड पे, संडे राइड, हाँ ठंडी राइड। तो जल्दी मिलते हैं उस पर। टिल द टाइम कोई टिप देना चाहता तो बाइक के लिए? बाइक के कोई टिप नहीं है भाई, जो मशीन है आपके पास ना बेस्ट है, जिस पैसे में जो चीज़ की है बेस्ट है, मशीन है जिस बात है, मज़े करो, लाइफ बचाओ और इन्जॉय करो, हर चीज़ करो, अभी इतना इम्पोर्टेंट है। एंड एक चीज़ और, चलो मेरा तो अभी नया चैनल है, बट मैं इससे बहुत सीख रहा हूँ। मैंने इसके कई सारी वीडियोस देखी एंड इट गिव्स अ वेरी डिफरेंट इम्पैक्ट। लाइक यू नीड टू लर्न फ्रॉम ए जेन्युइन पर्सन, राइट, एंड यू नीड टू टेक एडवाइस फ्रॉम ए जेन्युइन पर्सन हु इज़ फ्रॉम द सेम फील्ड। तो सपोर्ट है पूरा भाई का है सब। ये है अपना मेन एडिटर, ये छुपा रहता है। शक्ल दिखा अपनी, शक्ल दिखा, शक्ल दिखा, शक्ल दिखा, शक्ल दिखा, नीचे कर, इसके मुँह से देखो। तो ठीक है गाइस, ये एक शॉप है बहुत अच्छी, ठीक है। तो मिलते हैं कभी नेक्स्ट किसी ब्लॉग में। भाई एंड करेंगे वीडियो। तो हमेशा ना भैया एक टिप, जब भी देखना है ना, यहाँ नहीं यहाँ देखना है। हाँ। ऐसा लगा आप ऑडियंस से बात कर रहे हो। हाँ। सो गाइस इन द एंडिंग, थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो, लव यू ऑल, कीप लविंग, कीप सपोर्टिंग, बाय गाइस, ख्याल रखो अपना, अपनों का। ये हो गया मेरी तरफ से आउटरो, बाकी यार सब्सक्राइब करना बनता है बॉस। And guys, bye bye, take care and keep supporting Traveling Engine and राइडर Rider Soul. Bye bye.